हेलो एवरीवन, आज मैं इंस्टेंट राजमा के छोले की रेसिपी बता रही हूँ जो कि बहुत ही जल्दी बन जाती है। आप लोग अगर जल्दी में कभी बनाना चाहेंगे तो आप लोग इसे ट्राई कर सकते हैं। देखिए, मैं प्याज को काट ली रही हूँ और इसे सारी चीज़ों को कुकर में डाल देना। देखिए, मैं प्याज को डाल दी। प्याज को डालने के बाद इसमें हल्दी, नमक, गरम मसाला, धनिया पाउडर, मिर्च मसाला, ये सारे को डाल करके सीटी लगा दूंगी। मैं सीटी लगा चुकी हूँ और इसमें जीरा और मिर्च का छौंका लगा देना है। आप लोग देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है। आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और